Hi guys, so we'll be starting with lesson 17, appointment and remuneration of KMPs, key managerial persons. So let's see who are basically KMPs. The definition of KMP is given under section 2 subsection 51 of the Companies Act, which you need to know by heart. Now it says the following persons will be deemed to be the key people in the working in the company. So let's see, you might, if I ask you who is the key person in the company, so you would say the directors, the managing directors, the CEO, the CFO, the manager, and a very important professional that they have given, that is your company secretary. So if you notice, there is no other professional apart from a CS which has been defined under the Companies Act to be a KMP. So this definition is given under section 2 subsection 51. So now let's see each one of them. What is that? So the definition is given individually of the KMPs. So first is, who is a CEO of the company? Now generally speaking, a CEO is a person who is appointed to execute a particular project or a task given at hand. So he is an officer of the company who has been designated as it. So if I designate you as a CEO, you are the CEO. Then I see who are the CFOs of the company. Generally these are your chartered accountants. So a person appointed as a CFO will be called as a CFO. So it's very simple. Now who is a company secretary? CS means a company secretary as defined under the Company Secretaries Act 1980. So you see, no concrete definition has been given. It's pretty simple basic definition, that if you're appointed with that designation, you will be called as that person. Now an important definition we are seeing, the definition of manager. Now who is a manager, managing director and whole time director? Now all these three you need to know along with the section numbers. So section 2 subsection 53, section 2 subsection 54 and section 2 subsection 94. So let's see, generally who is a manager? Is the manager above the board of director, or he works under the superintendent's control and direction of the BOD? So is he above the BOD or below the BOD, a manager? So a manager is an individual who is subject to the superintendent's control and direction of the board of directors. So he works under the direction of the board of directors and he manages the whole or substantially whole of the company. So he is in management of the whole or substantially the whole part of the company is called as a manager. So in the definition, is a manager a small person or a big person? Just under the BOD, but he has control of substantially whole part of the company. He manages the whole company, is called as a manager. Now let's see a managing director. What do you mean by a managing director? So from the name itself, he is a director who has managerial powers. So a director who has managerial powers will be called as a managing director. So let's see, firstly, a director who has managerial powers means what? He has control or substantial whole part of the company. He is managing the whole part of the company. Okay, and includes a director occupying the position of a managing director. So director means a person who is entrusted with substantial powers of the management of the company. And lastly, if I see a whole time director, from the name itself, you devote your whole time, complete time to one company. So he is in whole time employment of the company, is called as a WTD. So are we clear with three definitions? Manager, managing director and whole time director. Manager is working under the superintendent's control and direction of the BOD. Managing director, if you go to see, is a director with managerial powers.
So here, if you notice, they are saying a managing director means a director who has control over the affairs of the company. Whereas in a manager, they are writing is an individual. So when I give the managerial powers to a director, he will be called as a managing director. Next is WTD. Means he is in whole time employment of the company. The sections are section 2, subsection 53, 54 and 94. Now, if I am seeing, when do I have to appoint a KMP in the company? We saw who are KMPs, key managerial persons. When do you have to appoint a KMP? Like, does every single company have to appoint a KMP under section 2, subsection 51, that is a manager, managing director, company secretary, etc.? No. So, every listed company and every other public company having a paid up capital of 10 crores or more. Now they've also brought in an amendment and they've said that even private companies, so both public or private companies having a paid up capital of 10 crores or more have to appoint a KMP. Right? Now, the sections are given here. Now, if we see the sections, from here I'll give you all the markings for the important section. This is the entire section list for the KMP. The important section which I also recommend you read from the Act is your section 196, your section 202, section 203, 204 and 205. These are your important sections. Out of that, specifically about appointment of KMP, that with the chapter relates, is given under section 203. Okay, so these are your section list. Let's start from the module. Now, as we start, first they will tell you that who is a KMP. So chapter 13 of the Companies Act 2013, read with the Companies Appointment and Remuneration of the Managerial Personnel Rules 2014, talks about KMP. Now, firstly, the definition. You need to know this by heart. Who is a KMP? Section 2, subsection 51 are all these persons. Most important, if you go to see, it is the company secretary. That is why it is important, because only company secretary has been counted as a KMP and no other professional. Next, we see CEO, CFO, company secretary. The basic definitions were given as they have been defined. Then comes your important sections, again subsections that you need to know, manager, managing director and whole time director, they haven't given. Section 2, subsection 53 and 2, subsection 54. So who is a manager? A manager is an individual who is working under the superintendent's control and direction of the board of directors and has substantial or substantially whole part of the company he is managing. Whereas if you see a managing director, it is a director who is entrusted with the substantial management of the affairs of the company. So the difference between a manager and managing director is the, both of them, they manage the company substantially whole part, but a managing director is a director who has been given the manager's powers. Now coming to your section 203, I told you the most important section from this entire thing. If you see section 203, that talks about appointment of KMP. Even here you need to know the rule number also. This is read with rule 8 and rule 8A. Let's see. Firstly, every company, every listed company and every other public company having a paid up capital of 10 crores or more has to appoint a KMP. Either a company secretary, CFO or the director. Now, rule 8A was there and it says that
even every private company having a paid up capital of 10 crores or more will have to appoint a full-time company secretary. So if you noticed, our scope has kind of reduced after the amendment. So here there was an amendment, and it was applicable from 2020 only. What happened is, initially, if you remember, a company secretary was mandatorily required when the paid up capital of the company was 5 crores or more. Now what happened, this was years back, the same limit was there. From many years, this 5 crores were there, that if a company had a paid up capital of 5 crores or more, you have to appoint a mandatorily whole time company secretary. Now they revised these limits and they increased it, ki nahi nahi yaar 5 crore wali company is bahut hi choti hai aur ye limits bahut saalon se amend nahi kiya aur isko increase karke 10 crores kar diya. This is the recent amendment. Logic is very simple. 5 crores that time and now 5 crores, even small companies can be said that they have only 5 crores. I'm talking generally. So now every listed company, every public company having paid up capital of 10 crores or more, and every private company having a paid up capital of 10 crores or more have to appoint a company secretary in full-time practice. Now, in order to appoint a CS, it requires a board resolution, and you can appoint the company secretary. Now, here they are saying, which will again come forward, can I appoint, in how many companies can you be a whole-time KMP? In how many companies I can be a whole-time KMP or whole-time directors? 1 or 10, 15, how many? Imagine, I'm talking of not part-time, I'm talking of whole-time. How many places can you be in whole-time? 1. So they are saying that you should not be, you cannot be a director in more than one company, except in its subsidiary. A whole time KMP shall not hold an office in more than one company except in its subsidiary at the same time. So I can be in the subsidiary, holding mein bhi ho sakta hun aur dusra subsidiary ke andar bhi ho sakta hun. Moving forward, now they are saying ki you can become in one more. Abhi kya bola ki ek mein hi reh sakte hai aur subsidiary mein. अब बोलेंगे कि यार एक में एक और भी चल जाएगा अपार्ट फ्रॉम द सब्सिडरी. तो ये यहां पे देखो प्रोविजन, अ कंपनी मे अपॉइंट, अ कंपनी मे अपॉइंट अ पर्सन एज इट्स एमडी इफ ही इज अ एमडी और मैनेजर ऑफ वन एंड नॉट मोर देन वन. मतलब एक में है बस, एक से ज्यादा में हो तो नहीं अपॉइंट कर सकते. अदर देन द कंपनी एंड सच अपॉइंटमेंट शैल बी अप्रूव्ड विद द कंसेंट ऑफ ऑल द डायरेक्टर्स प्रेजेंट एट द मीटिंग. अब क्या होता है इसका मतलब, इफ आई एम अ डायरेक्टर ऑफ वन कंपनी, आई एम अ वन डायरेक्टर डायरेक्टर ऑफ एबीसी लिमिटेड, can I become the director of XYZ limited also? It is not the subsidiary. Subsidiary hoga to chal jayega. But agar subsidiary nahi hai, to can I become a director? Can I become a whole time director in two of these companies? To pehla wala bol raha hai nahi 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 ho sakte, sirf ek hi company mein hone ka hai. Next provision kya bol rahe, thoda leeway de rahe hain, thoda extension de rahe hain. Chalo theek hai, reh jao, you can become in the other company provided you are not a director of more than one. So after reading this, and how many companies I can be a whole time director? 2. A company may employ a person as its MD if he is a manager of one and not more than one other company, and such appointment shall be approved by the consent of all the directors. It is an interview question that when do you require consent of all the directors. So ye wale section mein hit hota hai. So
नाउ आई कैन बिकम अ डायरेक्टर ऑफ टू, कैन आई बिकम द थर्ड, एक और कंपनी में डायरेक्टर बन सकता हूँ. तो जब थर्ड में जाएंगे तो बोलेंगे यू कैन नॉट अपॉइंट अ पर्सन इफ ही इज इन वन एंड नॉट मोर देन वन, तो यू आर ऑलरेडी इन टू, सो यू कैन नॉट बिकम इन द थर्ड कंपनी. सो टू कंपनीज में चल जाएगा. नाउ कमिंग टू द प्रोसीजर फॉर अपॉइंटमेंट ऑफ अ के एम पी, अगर के एम पी को अपॉइंट करना है तो सबसे पहले बोर्ड रेजोल्यूशन लोगे, ओके, देन यू हैव टू एंश्योर दैट ही इज नॉट होल्डिंग ऑफिस इन मोर देन वन कंपनी एक्सेप्ट इट्स सब्सिडरी. और अगर उसको अपॉइंट करना है इन वन मोर कंपनी, ही इज देयर इन वन कंपनी अगेन यू वॉन्ट टू अपॉइंट, देन यू रिक्वायर कंसेंट ऑफ ऑल द डायरेक्टर्स एंड देन यू हैव टू इन्फॉर्म द रजिस्ट्रार इन फॉर्म MGT 14 एंड यू हैव टू फॉर्म फिल फॉर्म MR 1 एंड DIR 12. तो समझते क्या कौन से फॉर्म्स हैं. एक फॉर्म मैंडेटरी यू नीड टू नो कि अगर मैं KMP को अपॉइंट कर रहा हूँ तो कौन सा फॉर्म फिल करना पड़ेगा. मैनेजरियल रेम्यूनरेशन टॉपिक का नाम है तो उसका नाम है MR 1. MR 1 इज द नेम ऑफ द फॉर्म, फॉर्म फॉर अपॉइंटमेंट ऑफ KMP. ओके सेकंड, तो एक MR 1 फाइल करेंगे. दूसरा KMP तुम्हारा डायरेक्टर हो गया, तो जब भी डायरेक्टर के पोस्ट में चेंजेस आते हैं तो हम लोग को मैंडेटरी एक फॉर्म फिल करना पड़ता है DIR 12. इट इज़ अ चेंज इन कॉम्पोजिशन ऑफ द KMP, एडिशन हुआ निकल गया तो सब होगा. एंड एक फॉर्म एक और है जो MGT 14 फाइल करना पड़ेगा. ना MGT 14 लोगों को लगता है सिर्फ स्पेशल रेजोल्यूशन के लिए है. आंसर इज MGT 14 फाइल करना पड़ता है, स्पेशल रेजोल्यूशन होगा तभी तो फाइल करना ही पड़ेगा. बट काफ़ी दूसरी चीज़ें भी है जब फाइल करनी पड़ेगी, जब स्पेशल रेजोल्यूशन नहीं लिया फिर भी फाइल करना पड़ेगा. सो दिस इज इम्पॉर्टेंट. एंड विच रेजोल्यूशन यू रिक्वायर, यू रिक्वायर अ बोर्ड रेजोल्यूशन. नेक्स्ट अगेन इम्पॉर्टेंट, वेन यू कैन नॉट अपॉइंट. अब यहाँ पे हम लोग कर रहे हैं सेक्शन 196. मार्क करो इम्पॉर्टेंट, योर वी आर डूइंग सेक्शन, आई टोल्ड यू दिस सेक्शन इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट 196. सो वी डिड 203 एंड नाउ वी आर डूइंग सेक्शन 196. 196 में क्या है, यू टेल मी, कैन आई अपॉइंट अ मैनेजिंग डायरेक्टर एंड मैनेजर एट द सेम टाइम. सो इफ यू रीड द डेफिनेशंस, मैनेजर इज अ पर्सन हु इज वर्किंग अंडर द डायरेक्टर एंड हैज सब्सटैंशियली होल पार्ट ऑफ द कंपनी, ही हैज कंट्रोल ओवर द सब्सटैंशियली होल पार्ट ऑफ द कंपनी. इन मैनेजिंग डायरेक्टर हैज मैनेजरियल पावर्स. तो ईदर यू अपॉइंट अ MD और यू अपॉइंट अ मैनेजर. You cannot have both at the same time, managing director or MD. Now, ये तुम्हारा normal वाला जो manager बोलते हैं उसकी बात नहीं हो रही है, ये वो manager हो रहा है जो definition में fit होता है, जिसके पास में सब कुछ control है. So, either a company can appoint a manager or managing director. Both cannot be appointed at the same time. क्यों? You both a conflict of office. ये भी hold control होगा, उसके पास भी होल्ड कंट्रोल होगा, तो कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा. एक जंगल में एक ही शेर हो सकता है. ओके देन द टेन्योर विल बी मैक्सिमम 5 years. डिसक्वालिफिकेशन, तुम उसको नहीं अपॉइंट कर सकते एक KMP को अगर उसने ही इज बिलो द एज ऑफ 21 years और ही इज अटेन द एज ऑफ 70 years. देन हु इज बीन इनसॉल्वेंट और हु हैज सस्पेंडेड पेमेंट्स टू हिज क्रेडिटर्स, who has been convicted of a by a court for an offense for more than 6 months. तो ये सब देखोगे, अगर वो सब ने किया होगा तो you cannot appoint him. Next, अगर तुम कोई old person को रखना चाहते हो, 70 years के ऊपर है फिर भी उसको appoint करना चाहते हो, तो कौन सा resolution लेना पड़ेगा, special resolution. Okay, so I want to keep a person who is a 110-year-old person. So I can have to pass a special resolution. Next, अपॉइंटमेंट ऑफ अ मैनेजिंग डायरेक्टर, डायरेक्टर और होल टाइम डायरेक्टर,
must be first approved by the board of directors and then ordinary resolution. So appointment of KMP, that is your managing director, whole time director and manager, कहाँ पे अपॉइंट होते हैं ये लोग सारे डायरेक्टर्स? जनरल मीटिंग में होंगे और ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन लेना पड़ेगा. हैव टू टेक ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन. ओके, नाउ यू टेल मी, अगर यहां पे पहले बोर्ड अगर मुझे किसी को भी मैनेजिंग डायरेक्टर होल टाइम डायरेक्टर या मैनेजर अपॉइंट करना है तो पहले बोर्ड रेजोल्यूशन दूंगा और फिर बाद में मैं जनरल मीटिंग में ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन दूंगा. अब तुम सोचो कि मैंने उसको प्रोविजनली अपॉइंट कर दिया क्योंकि बोर्ड रेजोल्यूशन पास हो चुका है, बट एंड ही इज बीन अपॉइंटेड एंड स्टार्टेड फंक्शनिंग ऑल्सो, एंड ड्यूरिंग दैट टाइम ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन जब लेना था तब जनरल मीटिंग में शेयर होल्डर्स ने मना कर दिया. सो जो भी डायरेक्टर ने जो काम किया है क्या वो इनवैलिड हो जाएगा कि वैलिड रहेगा? ड्यूरिंग दिस प्रोविजनल टाइम पीरियड आई हैव अपॉइंट डायरेक्टर्स हैव अपॉइंटेड यू एंड यू स्टार्टेड वर्किंग ऑल्सो, बट दिस हैज टू बी सब्जेक्टेड टू अप्रूवल ऑफ द मेंबर्स. मेंबर्स ने मना कर दिया तो ड्यूरिंग दैट टाइम तुमने जो काम किया वो वैलिड होगा या इनवैलिड? सो दे हैव सेड दैट सच एक्ट शैल नॉट बी डीम्ड टू बी इनवैलिड, मतलब वो वैलिड रहेगा, वो तुमने जो भी प्रोविजनल अपॉइंटमेंट में जो काम किया है वो सब वैलिड रहेगा. नाउ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्म आई टोल्ड यू, व्हेन एवर यू अपॉइंटिंग देम कौन सा फॉर्म फिल करना है? फॉर्म MR1 इज अ फॉर्म फॉर अपॉइंटमेंट ऑफ KMP. विद इन 60 डेज ऑफ अपॉइंटमेंट यू हैव टू फाइल MR1 विद द रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज. अब आ रहा है, एक फॉर्म हो गया MR1, अब एक दूसरे फॉर्म के बारे में बात करेंगे जिसका नाम होगा MR2. नाउ MR2 क्या है? अभी जब भी हम लोग अपॉइंट कर रहे कोई भी मैनेजर, मैनेजिंग डायरेक्टर, होल टाइम डायरेक्टर को, तो वो लोग ने थोड़े लिमिट्स दिए कि आपको इतना पगार के अंदर देना चाहिए. दे हैव गिवन यू फ्यू क्राइटेरियाज विच वी विल सी, इट इज गिवन इन योर Schedule 5. Schedule 5 के अंदर दिया हुआ है. अब अगर मैं Schedule 5 कंप्लाई नहीं कर पा रहा हूं, ओके, वील सी व्हाट इज Schedule 5. दे हैव गिवन मैक्सिमम रेम्युनरेशन एंड अ फ्यू क्राइटेरियाज. सो इफ आई डोंट कंप्लाई विद Schedule 5, आई एम अनएबल टू कंप्लाई, देन बोलेंगे जाओ आप सेंट्रल गवर्नमेंट का अप्रूवल लो. तो MR2 इज फॉर CG अप्रूवल फॉर अपॉइंटमेंट ऑफ KMP. CG अप्रूवल फॉर अपॉइंटमेंट ऑफ KMP विल बी इन फॉर्म MR2. समझते क्या सीन है? Schedule 5 में लिमिट्स दिए हुए हैं कि भाई अगर कंपनी का लॉस चल रहा है तो आप इससे ज्यादा पगार नहीं दे सकते हो, बट कंपनी बोलती है कि नहीं मुझे रखना है, मेरे को पगार देना है, तो देन यू आर नॉट कंप्लाइंग विथ Schedule 5. लॉ हैज पुट अ अपर लिमिट कि अगर आप लोगों को देना है तो आपका अगर कैपिटल अच्छा नहीं है तो आप इतना पगार नहीं दे सकते इसके ऊपर. द कंपनी स्टिल वॉन्ट्स टू गिव, देन यू विल हैव टू गो टू द सेंट्रल गवर्नमेंट एंड जस्टिफाई योर नीड कि तुम्हें क्यों रखना है वो पर्सनल को. नेक्स्ट, सो इफ इनकेस द प्रोविजन ऑफ Schedule 5, ये भी मार्क कर सकते हैं इंपॉर्टेंट, Schedule 5 आर नॉट फुलफिल्ड, देन यू हैव टू टेक अप्रूवल ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट इन फॉर्म MR2. वील सी वॉट इज दिस. बिफोर सच एप्लीकेशन इज मेड टू सेंट्रल गवर्नमेंट, तुमको एक जनरल नोटिस इशू करना पड़ेगा इन द न्यूज पेपर्स एंड यू हैव टू पब्लिश इट. दिस इज गिवन इन योर Section 201. दिस इज नॉट दैट इंपॉर्टेंट. Now procedure for appointment of managing director, I told you all ordinary resolution लेना है. तो ordinary resolution लेंगे, इसका मतलब तुमको board meeting तो बुलानी पड़ेगी, पहले board को पूछेंगे, फिर बाद में तुम एक general meeting hold करोगे. You'll hold a general meeting. Schedule 5 को comply करोगे. अगर
शेड्यूल फाइव नहीं के थ्रू नहीं कर पा रहे हो, इफ यू नॉट एबल टू डू एज पर शेड्यूल फाइव देन यू हैव टू टेक सेंट्रल गवर्नमेंट अप्रूवल इन MR2. अभी शेड्यूल फाइव है क्या, आगे आएगा नेक्स्ट, फिर तुमको फाइलिंग करनी पड़ेगी फॉर्म्स, कौन से फॉर्म्स है, सेम चीज, वेरी इंपॉर्टेंट, MR1 अपॉइंटमेंट है KMP का, वो फॉर्म है 60 डेज के अंदर फाइल करना है, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट का अप्रूवल लेना है तो कौन से फॉर्म में होगा, MR2. फिर आई टोल्ड यू ऑल जब भी कॉम्पोजिशन इन KMP चेंज होता है तो कौन सा फाइल फॉर्म फिल करना पड़ेगा, फॉर्म DIR 12. DIR 12 इज गिवन देन, और एक और फॉर्म था दैट इज योर MGT 14 विल हैव टू बी फाइल्ड, क्लियर है ना, DIR 12 एंड MGT 14. एंड लास्ट वन इज योर MGT 14, क्लियर. नाउ कमिंग टू अपॉइंटमेंट ऑफ अ पर्सन एज अ मैनेजिंग डायरेक्टर who is a managing director of another company also. So we have just done that. वो कहाँ पर दिया था, section 203 subsection 3 के अंदर. So first thing they are saying, you should not hold office in more than one company except for the subsidiary. But चलो ठीक है, एक और में रखना है, if you want to appoint a person who is a managing director of one and not more than one, so you can, but you require consent of all the directors, that is important. Now generally they are telling you what is a officer in default, galti hua to usko utha ke leke jayenge. So includes officer of the company means any director, manager, managing person. Next, who is a officer in default, matlab company ne jab kuch bhi galat kiya, who should be held responsible, it will be a whole time director, managing person, you know, all of them, the directors, etc. Now coming to the company secretary, who can become a company secretary? So obviously we've seen in the, this company secretary is a person who has cleared the exam as given by ICSI or is a member of ICSI. Rule 8A and 8, I told you, are two important rules jo tumhe pata hona padega, 8 and 8A. Usme kya likha hai ki कब अपॉइंट करना पड़ेगा, व्हेन द पेड अप कैपिटल ऑफ द कंपनी इज 5 crores और मोर यू हैव टू अपॉइंट. सो अभी देखो यहां पे अमेंडमेंट दे रहे कि कंपनी सेक्रेटरी प्राइवेट कंपनी में रहेगा तो उनका अगर 10 crores और मोर दे शैल अपॉइंट अ होल टाइम कंपनी सेक्रेटरी. मतलब क्या, यहां पे दिया हुआ है प्रोवाइड दैट मैंडेटरी अपॉइंट ऑफ कंपनी सेक्रेटरी इन कंपनीज अदर देन दोज हुआ कवर्ड विल हैव टू अपॉइंट व्हेन द पेड अप कैपिटल इज 5 crores और मोर. सो पब्लिक कंपनी हैविंग अ पेड अप कैपिटल ऑफ 5 crores और मोर हैज टू मैंडेटरीली अपॉइंट अ कंपनी सेक्रेटरी. बट अगर प्राइवेट कंपनी बोलेंगे तो इनका लिमिट क्या है, पेड अप कैपिटल कभी होगा 10 crores और मोर देन दे हैव टू अपॉइंट अ CS. और KMP की मैनेजरियल पर्सन के लिए लिमिट क्या दिया है, 10 crores और मोर फॉर ऑल कंपनीज, वेदर इट बी लिस्टेड, अनलिस्टेड, प्राइवेट, पब्लिक, सबको अपॉइंट करना है. अगर 10 crores और मोर के ऊपर कैपिटल चला गया देन ऑल ऑफ देम विल हैव टू अपॉइंट अ KMP. नाउ रोल ऑफ कंपनी सेक्रेटरी, सो द रोल ऑफ अ कंपनी सेक्रेटरी इज एज अ स्टैट्यूटरी ऑफिसर, कोऑर्डिनेटर एंड एडमिनिस्ट्रेटर. सो हियर यू कैन डू द हेडिंग्स, मियरली द हेडिंग्स, स्टैट्यूटरी ऑफिसर. हियर यू कैन राइट दिस रूल 10. सो दिस विल बी जेनेरिक and now you can just read through the headings. Rule 10 of the company's appointment and managerial remuneration of managerial person provides that a company secretary should provide to the directors
the following duties and powers. They convene the meetings, they inform the their advisors to the board, they comply with the legal requirements, they maintain secrecy, they have to obtain approvals from the boards and discharge such other duties that the board will assign it to them. Relationship with other functionaries, so they have to ensure that they coordinate with all the other functionaries like trade unions, auditors, shareholders, the IPF, government, community, administrators. So these are all headings that you can do where they will coordinate with. Now, statutory duties of the company secretary. So as you've read company law, most of them you will come to know what is the duties of the company secretary. So again, if you do the headings, it is sufficient. Okay, with required to management. One of the important things, if you see, that a company secretary is a compliance head or officer of the company, where it is given in your regulation 6 of LODR 2015, that is every listed company will have to appoint a company secretary who shall be the compliance officer. So no other professional can become a compliance officer of the companies. Now the next is procedure to appoint a company secretary. So this also you can mark it as important. It's very simple, you have to take a board resolution. So how will you do? They have given you basic points that you will, if I want to appoint a CS in my company, I will first advertise the post, collect the applications, shortlist the candidates, then I will convene a board meeting. After I convene the board meeting, I will appoint a company secretary. Now, which forms I have to fill? DIR 12, whenever the change in composition of the board, and MGT 14 has to be filed. I'll have to make in the entries of the directors and KMPs, inform the stock exchange. Now, removal of the company secretary. Again, it is very simple. Always remember, the appointing agency has a right to remove. So who can remove the company secretary? First of all, board of directors. You'll convene a board meeting and you'll pass a resolution to remove the company secretary. Again, the same forms will have to be filed, DIR 12, where there is a change in composition of the board, inform the stock exchange. And then when you have removed that company secretary, you have to fill in the vacancy by appointing someone else. Functions of the company secretary. Again, it is important. If you see this, functions of the company secretary 205. Now again, it is very simple, very basic. They report to the board, they ensure that the secretarial standards are followed, they discharge such duties as may be given to them. Duties of the company secretaries have then further been given. So you can read this, they can ask you a question, what are the duties of company secretary? You have to write section 205 and then write these points. So they give guidance to the board, they take approval of the meetings, for the meetings, etc. Now coming to the next very important point is the managerial remuneration. Now managerial remuneration kya hota hai? The professionals ya tumhare KMPs ka pagar kitna hona chahiye, the remuneration of the managers. So you think law should intervene, kisko kitna milna chahiye? Now generally they don't, but for public companies they are saying ki yaar dekho public ka paisa bacha hai, we let us give some good points. Let's see. So if we see, this is the picture you can take. Now again, this is the maximum remuneration that you can give. So total managerial remuneration payable by a public company. अब क्या बोला ये लोग ने कि अगर remuneration देना, ये तुमको accounts में भी cover हो जाएगा. So what is the total remuneration that a company can give? It is not exceeding 11% of the net profits of the company. तो कितना दे सकते बोलो? Maximum 11% of the net profits of the company. So this is not applicable to private companies. Private companies can give as much remuneration as they want, whereas for public companies they have put it
अपर लिमिट कि यार ऐसा नहीं सबको ही बांटते फिरोगे तुम. सो दे हैव गिवन, दे आर डिवाइडिंग इट इंटू टू पार्ट्स. वन इज योर होल टाइम डायरेक्टर्स एंड योर पार्ट टाइम डायरेक्टर्स. सो ये हो गए होल टाइम डायरेक्टर्स के लिए कितना है, और ये कैटेगरीज है पार्ट टाइम के लिए. सो होल टाइम डायरेक्टर्स WTD बोलता हूँ, और यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं उनको पार्ट टाइम डायरेक्टर्स. सो इफ यू सी दे आर सेइंग इफ देर इज ओनली वन MD और मैनेजर और मैनेजिंग डायरेक्टर, द मैक्सिमम रेम्यूनरेशन यू कैन गिव टू दैट पर्सन इज 5%. इफ देर इज मोर देन वन मैनेजिंग डायरेक्टर और होल टाइम डायरेक्टर और मैनेजर, देन यू कैन गिव मैक्सिमम 10% ऑफ द नेट प्रॉफिट्स. एक से ज़्यादा तुम्हारे पास में मैनेजिंग डायरेक्टर्स हैं होल टाइम. अगर पार्ट टाइम की बात करें, वेन देर इज नो MD WTD और मैनेजर, देन यू कैन गिव मैक्सिमम 3% ऑफ द नेट प्रॉफिट्स. एंड वेर देर इज अ MD WTD है, तो यू कैन गिव मैक्सिमम 1% ऑफ द नेट प्रॉफिट्स. अब क्या है ये, इतना कंफ्यूजिंग क्यों लग रहा है? नहीं नहीं है, लेट्स अंडरस्टैंड. और ये तुमको अकाउंट्स में आएगा, यहाँ पे इतना कंपनी लॉ में इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट लेट्स अंडरस्टैंड. फर्स्ट टेल मी, डज इट अप्लाई टू प्राइवेट कंपनीज और ओनली पब्लिक कंपनीज? सो इट अप्लाइज ओनली टू पब्लिक कंपनी. सेकेंड क्वेश्चन, वॉट इज द मैक्सिमम रेम्यूनरेशन आई कैन गिव बोथ टू WTD और पार्ट PTD को मिला के, कितना मैक्सिमम रेम्यूनरेशन दे सकता हूँ दोनों का ही, पार्ट टाइम और होल टाइम का सबका मिला दूँ तो भी कितना हो सकता है मैक्सिमम 11%. यहाँ तक भी समझ में आया? अब बात कर रहे हैं कि अगर कंपनी के पास में एक ही MD है, एक ही है MD और WTD और दिस, तो उस बंदे को कितना दे सकते हैं? 5%. एक से ज्यादा है तो सबको मिला के कितना दे सकते हैं? 10%. PTD की बात करते हैं, PTD अगर मैनेजिंग डायरेक्टर होल टाइम नहीं है कोई भी, तो हम लोग PTDs को कितना दे सकते हैं? 3% ऑफ द नेट प्रॉफिट्स. तो कंपनी में डायरेक्टर रखना जरूरी है, होल टाइम डायरेक्टर की बात नहीं की है. तो यहां पे डायरेक्टर अगर होल टाइम डायरेक्टर और मैनेजिंग डायरेक्टर या मैनेजर नहीं है, तो PTD खाली है तो उसको कितना दे सकते हैं? 3%. बट अगर दोनों ही है, सोचो तुम्हारे पास में होल टाइम भी है और पार्ट टाइम भी है, तो तुम मैक्सिमम कितना दे सकते हो उसको? 1%. अब जस्ट टू अंडरस्टैंड इट फर्दर, यू ऑल टेल मी कि जनरली कौन सा केस होता होगा. विल देयर बी वन MD और मोर देन वन MD? यू ऑल कैन अनम्यूट एंड टेल. एक होता होगा कि एक से ज्यादा MD होल टाइम डायरेक्टर्स होते होंगे? एक से ज्यादा. PTDs भी, यहां पे PTD भी होंगे कि नहीं होंगे? ज्यादातर तो होते होंगे. तो ये सेकेंड कैटेगरी. तो तुम देखोगे दोनों को ऐड करोगे, एक सोचो मेरी कंपनी में है, एक से ज्यादा है और ये भी देखा यहां पे पार्ट टाइम भी है, तो दोनों को मिला के कितना हो रहा है? 11% ऑफ नेट प्रॉफिट्स. तो होल टाइम वालों में कितना घुमाने का? 10%, और PTD में 1%. तो इनका लिमिट हो जाएगा 11%. अगर इससे ज्यादा भी हुआ तो इट विल ऑलवेज बी सब्जेक्टेड टू 11%. समझ में आया ये? दिस इज व्हाट दे हैव गिवन. सो लिमिट्स क्या है? 11, 5, 10, 3, 1. तो देखोगे यहां पे सबसे पहले ओवरऑल लिमिट क्या है? 11% ऑफ नेट प्रॉफिट्स. फिर एक ही है तो 5% ऑफ नेट प्रॉफिट्स, एक से ज्यादा है तो 10% ऑफ नेट प्रॉफिट्स, वो सब में ही बांट सकते हैं. अब ये लोग बात कर रहे हैं होल टाइम डायरेक्टर्स के बारे में. अगर मैं PTD के बारे में बात कर रहा हूं, पार्ट टाइम डायरेक्टर्स, तो PTD का क्या सीन है कि अगर डायरेक्टर ही नहीं है होल टाइम, तो 1% बांट सकता हूं. डायरेक्टर्स हुआ नीदर दिस
एंड इफ देर इज अ मैनेजर मैनेजिंग डायरेक्टर होल टाइम डायरेक्टर्स है तो 1%, अगर इफ देर इज नो मैनेजिंग डायरेक्टर और होल टाइम डायरेक्टर देन 3% जाएगा, और ये किसको जाएगा? पीटीडीज को. ये लिमिट समझ में आया? नाउ मूविंग फॉरवर्ड, तो लिमिट्स के अलावा इंपॉर्टेंट नहीं है. नाउ कमिंग टू वो शेड्यूल फाइव, शेड्यूल फाइव बोल रहे थे क्या है ये समझते हैं. अब आएगा शेड्यूल फाइव. फर्स्ट इज शेड्यूल फाइव में एक ही चीज दी हुई है कि अगर तुम्हारे पास में ज्यादा प्रॉफिट्स नहीं है तो इतना पगार मत दो, डूब जाओगे, पब्लिक डूब जाएगी. तो दे हैव गिवन लिमिट्स, दैट इज गिवन इन शेड्यूल फाइव. बट अगर फिर भी तुम नहीं सुनना चाहते हो, शेड्यूल फाइव को नहीं कंप्लाई करना चाहते हो, ज्यादा पगार देना चाहते हो, देन वॉट इज द लिमिट? टू देन गो एंड टेक सेंट्रल गवर्नमेंट अप्रूवल इन फॉर्म MR2. देखो, इन केस अ कंपनी हैज नो प्रॉफिट, प्रॉफिट ही नहीं है, इट शैल नॉट पे रेम्यूनरेशन एक्सेप्ट इन अकॉर्डेंस विद शेड्यूल फाइव. इफ द कंपनी इज नॉट एबल टू कंप्लाई विद शेड्यूल फाइव, उनको शेड्यूल फाइव नहीं फॉलो करना है, देन जाओ हेड से पूछ के आओ, सेंट्रल गवर्नमेंट अप्रूवल शैल बी टेकन, और ये फॉर्म MR2 में लिया जाएगा. अब आते शेड्यूल फाइव में ऐसे क्या लिमिट्स दिए हुए हैं. नाउ ये हम लोग देख रहे हैं शेड्यूल फाइव. जनरली दे कैन आस्क यू अ क्वेश्चन कि अ कंपनी डज नॉट हैव प्रॉफिट्स एंड स्टिल वॉन्ट्स टू गिव रेम्यूनरेशन, हाउ मच रेम्यूनरेशन कैन दे गिव? सो लेट्स सी, वेयर द इफेक्टिव कैपिटल इज नेगेटिव और लेस देन 5 crores. सोचो कंपनी के पास में लॉस मेकिंग है, तो इफेक्टिव कैपिटल नहीं है बल्कि नेगेटिव है, तो लिमिट ऑफ रेम्यूनरेशन शैल नॉट एक्सीड 60 lakh rupees. दिस इज पर पर्सन पर एनम. ओके, तो 60 lakh rupees से ज्यादा पगार नहीं दे सकता अगर मेरा नेगेटिव टू अप टू 5 crores है. अगर 5 crore से 100 crore के बीच में है तो 84 lakhs एंड सो ऑन द लिमिट इज गिवन. अगर कंपनी ये अपॉइंट करना है तो आई टोल्ड यू ऑल कौन सा रेजोल्यूशन चाहिए रहता है नॉर्मली टू अपॉइंट MD, WTD एंड ऑल दिस, यू रिक्वायर ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन. अब यहां पे क्या दिया है, इफ कंसिडर द लिमिट्स डबल इफ कंपनी कैन पास स्पेशल रेजोल्यूशन प्रोवाइडेड दैट द रेम्यूनरेशन एक्सेस ऑफ द अबव लिमिट्स कैन बी पेड. If the resolution is the remuneration in the above limits may be paid if the resolution passed above by the shareholders is a special resolution. तो अगर कंपनी को इससे ज्यादा देना है तो कौन सा रेजोल्यूशन लेना पड़ेगा? स्पेशल रेजोल्यूशन. तो ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन लेके ये लिमिट चल जाएंगे इसके अंदर देने का, बट अगर इससे लिमिट्स के बाहर देना है तो स्पेशल रेजोल्यूशन. बट अगर स्पेशल रेजोल्यूशन भी नहीं दे रहे कोई भी शेयर होल्डर्स, तो फिर बाद में यू आर अनएबल टू कंप्लाई विद शेड्यूल फाइव और फिर भी तुमको पगार देना है, तो फिर तुमको सीधा सेंट्रल गवर्नमेंट अप्रूवल लेना पड़ेगा. क्लियर है ना? सो अगेन इफ आई जस्ट एक्सप्लेन द लिमिट्स, इट्स नॉट दैट डिफिकल्ट. सो फर्स्ट थिंग इज आई हैव टू टेक अ ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन if it is up to these limits. If I want to give in excess of these limits, I will take a special resolution. And if I can't obtain a special resolution, then I require central government approval, CG approval. Okay? Now they are saying ki agar kisi ko main professional capacity mein rakhna chahta hu aur wo na to directors se related hai na प्रमोटर्स से रिलेटेड है, और नॉमिनेशन रेम्यूनरेशन कमेटी भी बोल रही है कि इसके पास में काफ़ी अच्छा नॉलेज है, हमको उसको अपॉइंट करना है, तो देन यू कैन अपॉइंट दैट पर्सन इफ इट ऑल द कंसेंट हैज बीन गिवन बाय द बोर्ड, ऑल्सो बाय द नॉमिनेशन रेम्यूनरेशन कमेटी, एंड नो डिफॉल्ट हैज बीन गिवन इन एनी पेमेंट्स, एंड यू हैव टेकन द रिक्वायर्ड रेजोल्यूशन. Now, in certain cases, remuneration के बारे में बात कर रहे हैं,
दैट जो ऊपर कंडीशन दिए थे वो कंप्लाई नहीं करने पड़ेंगे अगर द पेमेंट इज बीइंग मेड बाय अ फॉरेन कंपनी वेयर द रेम्यूनरेशन इज इन एक्सेस ऑफ द लिमिट स्पेसिफाइड एंड इट इज पेड बाय अ फॉरेन कंपनी. तो यू थिंक वी विल इंटरवीन एंड से नहीं नहीं पगार मत दो. कौन सी कंपनी है ये? फॉरेन की कंपनी है, उनको ज़्यादा देना है पगार तो देने दो, दैट इज ओके. और वे द कंपनी इज न्यूली इनकॉपरेटेड, इट इज़ अ सिक कंपनी और इट इज़ अंडर दिस रेजोल्यूशन प्लान इज देयर फॉर इट अंडर NCLT. इन सच केसेज द लिमिट्स नीड नॉट बी कंप्लाइड एंड यू कैन गिव इन एक्सेस ऑफ दैट ऑल्सो. सो अगेन इफ यू सी यहाँ पे ये लिमिट्स दिए हुए हैं बट इसके एक और क्या कंडीशन आ गया, अगर नॉमिनेशन रेम्यूनरेशन कमेटी अप्रूव कर रही है तो चल जाएगा. और अगर वो न्यूली कंपनी है, सिक कंपनी है या रेजोल्यूशन ले रहे तो देन इट इज़ अलाउड, देन यू कैन गो इन एक्सेस ऑफ द लिमिट्स. नाउ कमिंग टू रेम्यूनरेशन इन अदर कैपेसिटी. नाउ लेट्स से अ डायरेक्टर इज देयर, वी हैव गिवन हिम, चलो मैक्सिमम लिमिट उसका काउंट हो गया, उसको मैक्सिमम जितना रेम्यूनरेशन देना है 60 लाख का, सोचो उसको वो पगार दे रहे हैं. अब वो बोल रहा है कि मैं लॉयर भी हूँ, मैं कंपनी के केस के लिए मैं अलग से अपियर करता हूँ, तो क्या हम उसको अलग से पैसे दे सकते हैं फॉर समथिंग ही इज़ वर्कड एक्स्ट्रा विच वॉज नॉट देयर इज एन एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट. सो कैन, इफ ही इज़ वर्किंग इन एनी अदर कैपेसिटी, कैन वी पे हिम दैट एक्स्ट्रा रेम्यूनरेशन? आंसर इज येस. If the service rendered is in professional nature and the nomination remuneration committee बोलती है agrees to it. So a remuneration payable to the director shall be inclusive of all the services rendered by him. तो जो भी वो services देगा सब included रहेगा, except he is working in, he is giving a matter of something which is a professional nature or and it is in the opinion of the NRC committee, nomination and remuneration committee. Now let's say a director is there, we are appointing independent directors or any other non-executive directors, part-time directors ko bula rahe hai, to hum log unko sitting fees denge, har meeting mein baithne ka sitting fees. To wo sitting fees government ne bol diya it shall not exceed 1 lakh rupees per meeting. मंथली रेम्यूनरेशन भी दे सकते हैं हम लोग उसको, चाहे तो उसको मंथली फिक्स दे सकते हैं या परसेंटेज दे सकते हैं. रेम्यूनरेशन ड्रॉन इन एक्सेस ऑफ द प्रिस्क्राइब लिमिट. अब क्वेश्चन है कि उसने एक्सेस पैसे ले लिए तब क्या करेंगे? तो ही विल हैव टू रिटर्न इट विद इन 2 years एंड इट विल बी अज्यूम टिल देन दैट मैटर इज केप्ट इन ट्रस्ट विद हिम. फॉर एग्जाम्पल मेरा मैक्सिमम पगार ले ड्रॉ कर सकता था 60 लाख, बट फिर भी 62 लाख दे दिया, तो 2 लाख रुपए मुझे रिफंड करना पड़ेगा एंड कंपनी ऑल्सो कैनॉट वेव ऑफ दैट रिकवरी ऑफ दैट सम अनलेस इट इज अप्रूव्ड बाय स्पेशल रेजोल्यूशन विद इन द 2 years. नाउ कमिंग टू वन अनदर इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट विच इज अबाउट इंश्योरेंस प्रीमियम. इंश्योरेंस प्रीमियम क्या होता है? आजकल एक कॉन्सेप्ट है ऑफ डायरेक्टर्स एंड डायरेक्टर्स लायबिलिटी इंश्योरेंस. सो मैनी की पर्सन्स दे आर एंगेज इन द बिजनेस, दे ट्राई टू वर्क फॉर द बेनिफिट ऑफ द कंपनी, बट समटाइम्स इट इज़ पॉसिबल दैट देयर इज नेग्लिजेंस और दे मिस्ड आउट समथिंग बिकॉज ऑफ इट उनके ऊपर पर्सनल लायबिलिटी लग गया, दे कुड नॉट कंप्लीट एनी पार्ट ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट. So for whatever reason, then they get liable. So they know that large, big listed companies इतने law रहते हैं कि कुछ ना कुछ में फंस ही सकता है, तो उसका insurance करवा लेते हैं कि जब इसके ऊपर personal liability लगेगी ना तब उसका हम लोग ने insurance कर दिया तो insurance company भरेगी. Now question is, क्या वो insurance premium जब company निकालते रहेगी, company removes an insurance, gets an insurance for directors for personal liability, के कभी वो लोग फंस गए अपने directors तो insurance company भरेगी. Now for that company will have to give them premium. अब क्या premium इसके salary में add होगा?
क्या हम लोग अज्यूम करेंगे इसके मैक्सिमम रेम्यूनरेशन में काउंट होगा? सो आंसर इज नो. सो द रेम्यूनरेशन, द प्रीमियम पेड टू दिस इंश्योरेंस कंपनी शैल नॉट बी कंसिडर्ड एज हिज रेम्यूनरेशन अनलेस ही हैज बीन फाउंड गिल्टी. अगर वो गिल्टी हो गया तो हम अज्यूम करेंगे कि भाई जो भी ये प्रीमियम दिया था आपका ही पगार में ही काउंट कर लेंगे हम लोग. सो इफ द मैक्सिमम रेम्यूनरेशन कैन वॉज गिवन वॉज 60 lakhs, दैट कैन बी गिवन टू हिम 60 lakhs, और उसको 60 lakh ही दे रहे थे और इंश्योरेंस प्रीमियम 20,000 का निकाल रहे थे उसके लिए, तो हम लोग बोलेंगे कि नहीं नहीं बराबर है, अभी तक इसके ऊपर लाइबिलिटी थोड़ी लगी है, तो इट इज़ नॉट कंसिडर्ड एज अ पार्ट ऑफ हिज रेम्यूनरेशन. बट कल उठ के लाइबिलिटी लग गई और इंश्योरेंस कंपनी को भरना पड़ा, तो देन वी विल अज्यूम नाउ दिस प्रीमियम इज अ पार्ट ऑफ योर रेम्यूनरेशन, और आपको अभी 60 lakhs नहीं मिल सकता, उतना अमाउंट कम हो जाएगा. सो वेयर एनी इंश्योरेंस इज टेकन बाय ऑन बिहाफ ऑफ इट्स डायरेक्टर्स फॉर इंडेमनिफाइंग देम अगेंस्ट एनी लाइबिलिटी इन रिस्पेक्ट ऑफ ब्रीच, डिफॉल्ट, मिसफीसेंस, ब्रीच ऑफ ड्यूटी, दे मे बी गिल्टी इन रिलेशन टू द कंपनी, द प्रीमियम पेड शैल नॉट बी पार्ट ऑफ देयर रेम्यूनरेशन. हाउएवर इफ सच पर्सन इज प्रूव्ड गिल्टी देन द प्रीमियम शैल बी ट्रीटेड एज अ पार्ट ऑफ हिज रेम्यूनरेशन. वॉट एवर रेम्यूनरेशन आर गिवन आर ऑलवेज डिस्क्लोज इन द बोर्ड रिपोर्ट. एवरी लिस्टेड कंपनी शैल डिस्क्लोज इन देयर बोर्ड रिपोर्ट. नाउ नेक्स्ट इफ यू सी रिकवरी ऑफ मैनेजरियल रेम्यूनरेशन, हम लोग ने देखा था कि जब भी कुछ एक्स्ट्रा दे दिया है तो रिफंडेबल है, वो रिफंड करना पड़ेगा उनको. तो वेयर रिकवरी ऑफ रेम्यूनरेशन इंक्लूडिंग स्टॉक ऑप्शंस रिसीव बाय एनी मैनेजरियल पर्सन इन वेदर बेनिफिट्स टू बी गिवन टू हिम आर फाउंड इन एक्सेस ऑफ वॉट इज रिफ्लेक्टेड इन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, तो उससे ज़्यादा अगर दे दिया है तो उसको रिटर्न देना पड़ेगा. सेंट्रल गवर्नमेंट कैन फिक्स द रेम्यूनरेशन, नॉट इम्पॉर्टेंट. कॉम्पेंसेशन फॉर लॉस ऑफ ऑफिस, वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट. अगेन आई हैव टोल्ड यू ऑल दिस इज इम्पॉर्टेंट इफ यू सी इन द सेक्शंस. कॉम्पेंसेशन फॉर लॉस ऑफ ऑफिस, कॉम्पेंसेशन ऑफ लॉस ऑफ ऑफिस मतलब क्या? सोचो कि बिफोर द टेन्योर दे रिमूव्ड मी और आई हैड टू लीव द जॉब, रिट्रेंच कर दिया, बोले अभी तो पैंडेमिक में कितने सारे लोगों को जॉब से निकाल दिया, तो उसको बोलेंगे लॉस ऑफ ऑफिस. नाउ एट दैट टाइम व्हेन सच हाई पीपल आर देयर, इट्स अ मैनेजिंग डायरेक्टर, मैनेजर, होल टाइम डायरेक्टर को अगर तुम निकाल रहे हो, तब उनको कॉम्पेंसेशन ऑफ लॉस ऑफ ऑफिस देना पड़ेगा, कि जाते वक्त उनको एक अमाउंट देना पड़ेगा. However, you tell me, अगर उसको फ्रॉड के थ्रू गिल्टी हुआ था और फिर निकाल रहे तो क्या देंगे पगार? नो. सो नो पेमेंट शैल बी गिवन इन द फॉलोइंग केसेस, वे द डायरेक्टर हैज रिजाइंड, ओके, और अमेलगमेशन हो गई कंपनी और उसको नई कंपनी में जॉब मिला है, यहाँ से निकल गया बट नई कंपनी में मिला, द डायरेक्टर इज ऑफिस इज वेटेड ड्यू टू डिसक्वालिफिकेशन, ही इज फॉलन अंडर डिसक्वालिफिकेशन जिसकी वजह से निकल गया, तो कंपनी की गलती नहीं है, तो ऐसे केसेज में नहीं देंगे. इफ द कंपनी इज गॉन इन टू वाउंड अप वाइंडिंग अप ड्यू टू हिज नेग्लिजेंस और ही हैज बीन गिल्टी ऑफ फ्रॉड, ओके, और वे द डायरेक्टर हैज इंस्टिकेटेड द टर्मिनेशन ऑफ दिस ऑफिस, उसने ही ट्राई किया कि निकल जाए, तो ऐसे केसेस में उसको नहीं मिलेगा कॉम्पेंसेशन फॉर लॉस ऑफ ऑफिस. अब वेरी इंपॉर्टेंट कि उसको जाते वक्त उसको हम लोग एक कॉम्पेंसेशन देंगे, मैक्सिमम कितना कॉम्पेंसेशन दे सकते हैं और हाउ मच इज द कंपनी दे कैन गिव हिम एज कॉम्पेंसेशन फॉर लीविंग हिज जॉब. सो वो लोग ने मैक्सिमम लिमिट सेट कर दिया, इट शैल नॉट एक्सीड द रेम्यूनरेशन विच ही वुड हैव अर्नड इफ ही हैड बीन ऑफिस फॉर द रिमेनिंग टेन्योर और 3 years, whichever is shorter. तो if 5 years के लिए अपॉइंट हुआ था, उसको 3 साल में ही निकाल दिया, तो 2 साल का पगार दे सकते हैं और 3 years, whichever is shorter.
तो उसका रिमेनिंग टेन्योर कितना था उसका पगार कैलकुलेट करेंगे, और 3 इयर्स का पगार कितना है वो कैलकुलेट करेंगे, विच एवर इज लेसर उसको उतना पगार मिलेगा. फॉर एग्जाम्पल, ही वॉज अपॉइंटेड फॉर 5 इयर्स और उसको 1 साल में ही निकाल दिया, इन 1 ईयर ओनली ही वॉज रिमूव्ड, तो बचे 4 साल और 3 इयर्स, विच एवर इज लेसर, तो 3 साल जितना ही पगार दे सकते हैं. तो दिस इज द कॉम्पेंसेशन फॉर लॉस ऑफ ऑफिस एंड द चैप्टर गेट्स ओवर. सो फ्रॉम योर दीज आर द इंपॉर्टेंट सेक्शंस दैट यू हैव टू कीप इन माइंड. दैट इज इट.